हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। ये देखो बारिश के कारण क्या हालत हुई यहाँ रोटी जाने वाले रास्ते में। ये देखो रास्ता ही नहीं चलने को, ऊपर से कितने सारे पेड़ गिरे हैं, इधर रास्ते में गिरे थे। अभी यहाँ एक गाड़ी फंसी हुई थी, रास्ता पूरा ब्लॉक हो गया था। अभी पेड़ काट के क्लियर किया गया है। ये देखो कीचड़ कीचड़, चलने की भी जगह नहीं है। ये देखो क्या हालत हो गई है।